प्रभातखबर.com, विश्वास वही, रफ्तार नहीं। दर्शकों, सर्दियां आ चुकी हैं और इस समय ज़्यादातर देखा जा रहा है कि चाहे प्राइवेट हॉस्पिटल हो चाहे सरकारी हॉस्पिटल हो, उसमें लगातार जो बच्चों के बेड हैं वो लगातार फुल हैं, क्योंकि कई तरीके की परेशानियां सर्दियां आते आते शुरू हो जाती हैं। बच्चों को सर्दी, जुकाम, बुखार, डायरिया, खांसी इत्यादि। तो सर्दियों में हम अपने नवजात शिशु को और थोड़े से बड़े बच्चों को हम किस तरीके से सही रखें, तो आज इसी जानकारी के लिए हमारे बीच में हैं अलीगढ़ के चिकित्सक डॉक्टर रजत कुमार, जो बाल रोग विशेषज्ञ हैं। तो डॉक्टर साहब, आपका स्वागत है प्रभात खबर में। तो डॉक्टर साहब, धन्यवाद चमन जी। तो डॉक्टर साहब, सबसे पहले मैं यही जानना चाहूँगा कि इस समय सर्दियाँ जो आ रही हैं और आ चुकी हैं, तो कौन कौन सी परेशानियाँ बच्चों में अधिकतर देखी जा रही हैं, कौन कौन सी बीमारियाँ? देखिए, आजकल बच्चों में जैसे मौसम चेंज हो रहा है, तो इसमें सबसे बड़ी परेशानी एक वायरल बुखार और खांसी की है। अच्छा। ये ज़्यादातर छोटे बच्चों में देखने को मिल रही है। हम्म। इसको हम वीजिंग या ब्रोंक्यूलाइटिस भी कहते हैं। हम्म। मौसम जब चेंज होता है तो विभिन्न प्रकार के वायरस वातावरण में सक्रिय हो जाते हैं, तो उस कारण ये होता है। जी जी। तो छोटे बच्चे जो नवजात शिशु होते हैं, इनको मैं कहूँगा, मतलब माता पिता से, इनको बिल्कुल बाहर ना निकालें। अच्छा। इनको घर पर ही अंदर रखें और सुबह शाम बिल्कुल ही ना निकालें, अच्छा। जिससे कि ये बच्चे ये वायरस के प्रकोप से बचे रहेंगे। अच्छा, इस तरीके के बच्चों को किस तरीके का पहनावा और क्या खान पान दिया जाना चाहिए इन सर्दियों को देखते हुए? देखिए, थोड़ा मौसम टेम्परेचर भी डाउन हो रहा है, हम्म। तो इनको अब गर्म कपड़े पहनाने शुरू कर देने चाहिए हम्म। और अंदर ही रखना चाहिए और बाहर नहीं निकालना चाहिए, क्योंकि वायरस सक्रिय है विभिन्न तरह के। और दूसरी चीज़, पॉल्यूशन, प्रदूषण भी इस टाइम जो है थोड़ा बढ़ गया है, खासकर से दीपावली जी के बाद। हाँ। और कुछ क्षेत्रों में पराली जलाई जाती है जी उसके जी। बाद। हाँ जी। तो ऐसे में जो नवजात शिशु या 2 साल की उम्र के बच्चे हैं, उनको जब ज़रूरत हो तभी बाहर निकालें, उनको अंदर ही रखें। इस तरह से आप बच्चे को बचा सकेंगे। अच्छा, जैसे अगर जैसे नॉर्मली अब देखने में आ रहा है कि किसी खांसी या दस्त या बुखार है, तो उस तरीके से कुछ महसूस हो तो क्या करें अभिभावक को? देखिए, तुरंत जो है अपने निकटवर्ती डॉक्टर को दिखाएं और अपने डॉक्टर से परामर्श लें। प्राइवेट भी डॉक्टर के पास आप जा सकते हैं, सरकारी अस्पताल में जा सकते हैं। जी जी। लेकिन मेरा यही अनुरोध है अभिभावकों से कि क्वालिफाइड डॉक्टर के पास जाएं, मतलब अनक्वालिफाइड डॉक्टर्स के पास ना जाएं। उसमें प्राइवेट डॉक्टर्स भी हैं, सरकारी अस्पताल हैं, हर जगह सुविधाएं उपलब्ध हैं। अच्छा, खान पान क्या रखें डॉक्टर साहब नवजात बच्चों का इस तरीके से जो सर्दियाँ आ रही हैं इसमें? देखिए, जो छोटे शिशु हैं उनको माता जो है अपना दूध अवश्य पिलाएं, जिसको हम ब्रेस्ट फीडिंग कहते हैं। जी जी। उससे बच्चा जो है विभिन्न बीमारियों से बचा रहता है, खासतौर से ये जो इन्फेक्शंस, रेस्पिरेटरी इन्फेक्शंस होते हैं, सर्दी जुकाम, जो नवजात शिशु है, ब्रेस्ट फीडिंग कराने से इसमें बहुत ताकत होती है। जी जी। और जो है ठंड, जो थोड़े बड़े बच्चे हैं उनको कोई भी बाहर की चीज़ें और कोई ठंडी खट्टी चीज़ें इनका सेवन ना करें, जैसे भाई कोल्ड ड्रिंक है, आइसक्रीम है, सॉस है, जंक फूड है, अचार है, इसका सेवन ना करें। अच्छा अच्छा। अच्छा, और कोई ऐसा संदेश जो कि अगर सर्दियों को देखते हुए जरूरी है? देखिए, एक चीज़ और मैं कहना चाहूँगा, हाँ। इस टाइम डेंगू और मलेरिया भी हाँ, काफ़ी बहुत आ रहा है। फैल रहा है, तो इसके लिए मैं ये कहूँगा कि पूरे वहाँ के कपड़े पहन के निकलें, कोई शरीर का अंग को एक्सपोज ना करें, मच्छरों से बचाव करें, क्योंकि डेंगू और मलेरिया मच्छर के काटने से होता है। डेंगू का मच्छर साफ पानी में पनपता है और मलेरिया का मच्छर गंदे पानी में। तो मच्छरदानी लगा के सोएं, पूरे वहाँ के कपड़े पहने और अपने आसपास पानी को इकट्ठा ना होने दें। जी जी। घर में कबाड़ है, कूलर में पानी है, गमले की प्लेट्स में पानी है, उसमें बिल्कुल पानी जमा ना होने दें। आसपास का वातावरण बिल्कुल साफ रखें और अपने घर का। इसी से आप काफ़ी हद तक बचे रहेंगे इन बीमारियों से। अच्छा डॉक्टर साहब, जैसे कि छोटे बच्चों के लिए या बच्चों के लिए ये सर्दी जुकाम बुखार होने पर जो कई बार घरों में लोग घरेलू इलाज करते हैं, तो उसके लिए आपको क्या कहना है? देखिए, वो इलाज आप कर सकते हैं, जैसे
तुलसी है, वो एक एंटी इन्फेक्टिव है, उसका सेवन आप कर सकते हैं। तो ये कर सकते हैं आप, जो और ट्रेडिशनल मेडिसिन है। लेकिन इस सब के बाद आप जो है अपने निकटवर्ती डॉक्टर को अवश्य दिखाएं, उनसे परामर्श लें, तभी आपको एक बेहतर और सही इलाज मिलेगा। और बच्चा आपका, जैसे जो इसका कॉम्प्लिकेशंस होते हैं, भाई आपने नहीं दिखाया तो निमोनिया वगैरह हो सकता है, बढ़ सकता है, उसकी तबीयत ज़्यादा बिगड़ सकती है, तो इस सब कॉम्प्लिकेशन से आप बच सकते हैं। तो डॉक्टर से परामर्श लेना बहुत ज़रूरी है। तो यानी कि आप घर का इलाज कर सकते हैं, परंतु उसी हद तक करें कि मतलब बच्चा का जो बीमारी है और ज़्यादा ना बढ़े। तो उससे पहले कोशिश करें कि जो भी निकटतम चिकित्सक है उससे सलाह ले लें। तो देखिए दर्शकों, आपने जाना कि जो सर्दियां चालू हो गई हैं, तो इसमें हम अपने नवजात बच्चों को और बच्चों को किस तरीके से सर्दी में होने वाली बीमारियों से बचा सकते हैं, इसी सभी के बारे में हमारे साथ में थे अलीगढ़ के डॉक्टर चिकित्सक डॉक्टर रजत कुमार, जिन्होंने बताया कि किस तरीके से हम अपने बच्चों को स्वस्थ रख सकते हैं। तो आप देखते रहिए प्रभात खबर। मैं अलीगढ़ से चमन शर्मा। बंद कर दीजिए उसी से भी। प्रभातखबर.com, विश्वास वही, रफ्तार नहीं।